दम आलू को ऐसे लाइन से बॉईल करके रखे, उसे ऐसे चपेटे मारो। फिर थोड़ा सा ऑलिव ऑयल लगाकर उसे बेक करने डालना है ताकि थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाए। मीनवाइल चीज़ स्लाइस को ऐसे छोटे छोटे क्यूब्स में काटना है क्योंकि कंजूसी ज़रूरी है। उसके बाद चपेटे मारा हुआ आलू के ऊपर पिज़्ज़ा सॉस लगाना है, कुछ वेजिटेबल्स एंड ऑलिव्स डाल के इसे थोड़ा सा हेल्दी बनाना है। चीज़ स्लाइस इसके ऊपर डालने के बाद इसे फिर से मैं बेक करने डालूंगी ताकि थोड़ा सा चीज़ मेल्ट हो जाए। और फिर ऐसे बारिश वाले मौसम में पकौड़े की जगह आलू पिज़्ज़ा ट्राई कर लेना, बहुत यम लगता है। आई पेड इट अप विथ रैंच एंड केचप एंड इट वाज सो यम। पूरा हमने ख़त्म कर लिया।